नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल मॉडिफाई विद एसएल में। दोस्तों आज की बात है, जो बारिश होती है तो हमारे जो ब्रेक है इसके अंदर आवाज़ आने लगती है जब हम ब्रेक लगाते हैं। तो इसका कारण क्या है? जो हमारी ये आर्म स्विंग है दोस्तों, आप देख सकते हैं इसको, जो आर्म स्विंग है ये, तो इसमें क्या होता है कि ये थोड़ी सी टाइट हो जाती है। इसके साथ ये जो लगी हुई होती है डंडी, ये वाली हमारी जो टाइट हो जाती है, उस वजह से ये ब्रेक आवाज़ करने लगते हैं। तो उसके लिए सिंपली आपको करना क्या है, ये जो ब्रेक है आप टाइट रखते हैं, यहाँ से लगाते हैं। तो इसको क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ तक रखना है। मतलब आप 2 अंगुली जितने इसको नीचे यहाँ पर रख सकते हैं। मतलब आपको ब्रेक यहाँ पर लगती है तो फिर थोड़ी सी नीचे लगेगी, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, मगर ये जो आवाज़ है ये आना बंद हो जाएगी।